जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। ये देखिए एक लैपटॉप मेरे पास जो मेरे फ्रेंड का है, डेल कंपनी का है। तो ये ऑन ही नहीं हो रहा प्रॉपर। इसका हार्ड ड्राइव थोड़ा ख़राब हो गया है, वर्क नहीं कर रहा है। और ऑन भी हो रहा है तो 2 से 3 मिनट ले रहा है। तो आज हम लोग इसमें एक SSD इंस्टॉल करेंगे और एक कैडी लगाएंगे, जिससे SSD में मैं विंडोज़ डाल दूँगा, जिससे इसका बूट स्पीड फास्ट हो जाएगा। और कैडी लगा के मैं इसका हार्ड ड्राइव लगा दूँगा, जिससे स्टोरेज की भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो बने रहिए हमारे वीडियो में। तो आप देख सकते हैं ये कितना स्लो ऑन हो रहा है। ये देखिए बहुत धीरे धीरे स्लो ऑन होता है। 2 से 3 मिनट लेता है। मैंने एक SSD मंगाया, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये है एक लक्सर का 120 GB का SSD, ये देख सकते हैं। N2 लाइट करके है, ये है SSD। ये देख सकते हैं आप, 120 GB का है। और मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। ये है कैडी, देख सकते हैं आप। मैंने इस लैपटॉप का जो CD ड्राइव होता है, मैंने उसे निकाल दिया है और उसकी जगह पे मैं ये कैडी लगाऊंगा। तो आप देख सकते हैं मैंने कैडी के अंदर SSD हार्ड ड्राइव फिक्स कर दिया है अच्छे से। ये प्रॉपर यहाँ पे पीछे में 4 स्क्रू लगाने का रहता है, और एक स्क्रू नहीं लग रहा था तो मैंने छोड़ दिया, बाकी 3 लगा दिया। ये देख सकते हैं आप। और सबसे मेन पॉइंट, ये हार्ड ड्राइव के ऊपर ये वाला लगा हुआ रहता है, ये जो है स्क्रू का। तो इसको आप अच्छे से प्रॉपर सेट करें, वरना अगर ये थोड़ा मोड़ा भी आगे पीछे लगेगा तो ये सेट नहीं होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपको यहाँ पे ऐसे लगाना है, और ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे एक स्क्रू लगाने का है। यहाँ पे ये इसका पॉइंट आना चाहिए। तो थोड़ा धीरे धीरे करके लगाना है और यहाँ पे जाके हल्का प्रेस करना है। ये देखिए, देख सकते हैं आप, यहाँ पे ये आ चुका है। यहाँ पे स्क्रू लगा देता हूँ मैं। मैंने प्रॉपर अच्छे से स्क्रू इसका लगा दिया है। और आप ये देख सकते हैं, ये है SSD। और ये जो साइड का जो लोहा है, ये जो बॉक्स टाइप्स का बना हुआ है, ये इसके अंदर से हार्ड ड्राइव फिक्स था। तो मैंने इसे खोल के SSD यहाँ पर लगाया है। और आपको स्लॉट को देखते हुए इसको अच्छे से इंसर्ट करना है। ये इस टाइप से लगता है, पीछे से ऐसे लगाना है, स्लॉट मिलाना है और हल्का सा प्रेस करके इंसर्ट कर देना है। तो ये देख सकते हैं आप, अच्छे से ये लग गया है। और मैं इसका स्क्रू सब टाइट कर देता हूँ। चलिए मैं देखता हूँ ये जो कैडी मैंने लगाया वो वर्क कर रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले मैं इसे ऑन करके चेक करता हूँ, क्योंकि हार्ड ड्राइव में इतना स्लो खुलता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं न्यू वॉल्यूम नाम से, ऐप नाम से, जिसके अंदर 111 GB खाली है। और ये एक अच्छा कंपनी का मैंने लिया, लक्सर का, जो थोड़ा महंगा भी आता है, 1500 तक का आता है, और इससे भी ऊपर तक का आता है। ये इसका बहुत सारा का वैरायटी है। तो मैं अब इसे रीस्टार्ट करता हूँ और उसमें एक न्यू विंडोज़ इंस्टॉल करने की कोशिश करता हूँ। आप प्रोसेस देखते रहें। आपको कंटिन्यू F12 प्रेस करते रहना है। Don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve. देखिए मैंने सारा प्रोसेस कर दिया है। अब देखते हैं क्या होता है धीरे धीरे। आप देख सकते हैं विंडोज़ का साइन आ चुका है। ये देखिए SSD वो प्रॉपर वर्क कर रहा है, और मैंने इसमें एक बूटेबल पेन ड्राइव डाला है। सब चीज़ करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, इंस्टॉल विंडोज़ पे क्लिक कर देना है। प्रोसेस हो रहा है, सेटअप ले रहा है, तो थोड़ा टाइम लगता है, लगभग 15 से 20 मिनट। तो ध्यान रखिएगा कि अगर आपका PC है तो लाइट कट नहीं होना चाहिए, वरना कुछ भी हो सकता है बीच में। मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है, तो क्लिक कर दीजिए। अब देखिए, अब आपको कुछ नहीं करना है, तो ये आपको थोड़ा प्रोसेस लेगा। इसमें कम से कम 10 से 15 मिनट लगता है।
मैंने इसमें विंडोज़ 10 डाला है, इससे ऊपर ये सपोर्ट नहीं करेगा, विंडोज़ 11 ये सपोर्ट नहीं करता है। और मैंने इसे बूटेबल पेन ड्राइव से बूट किया है। जो मेन टाइम लेता है यही लेता है गेटिंग फाइल रेडी फॉर इंस्टॉलेशन। इसमें थोड़ा टाइम लगता है, लगभग 15 से 20 मिनट। उसके बाद ये बहुत जल्दी इंस्टॉल हो जाता है। मैं इसे फास्ट फॉरवर्ड करके आपको सीधा वीडियोज़ में दिखाता हूँ। Feelings change and love can go, but tell me why are you so cold? What did I wrong? What was the fault? Or what you say is I don't know. Feelings change and love can go, but tell me why are you so cold? What did I wrong? What was the fault? I thought that you loved me, I thought that you needed me till you end up all this way. Have you forgot all the moments while we were so true? This world was made for two. तो ये देख सकते हैं आप, ये 100% हो चुका है और ये बहुत फास्ट अभी इंस्टॉल होगा। जो मेन रहता है गेटिंग फाइल रेडी फॉर इंस्टॉलेशन, यही मेन इसका रहता है। अब बाकी सब जल्दी इंस्टॉल हो जाता है। देखिए अभी 10 सेकंड में ये स्टार्ट होगा। मैंने विंडोज़ डाल दिया, आप देखते हैं कितने सेकंड में बूट होता है। ये देखिए डिस्प्ले तो आ गया है और ये मैंने एक बार चेक किया था तो ये 18 सेकंड में 19 सेकंड में बूट हो गया था। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए बूट हो गया है। और अब देखिए मैंने विंडोज़ भी डाल दिया है, देख सकते हैं यहाँ पे। ये है SSD जो 111 GB का है, मैंने उस टाइम आपको दिखाया था लोकल डिस्क सी में। अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैंने जो जो भी सामान लिया है मैंने उसे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।